हेलो एवरीवन। आज हम धनिया और मेथी को पूरे साल तक बिना फ्रीज के कैसे स्टोर करते हैं वो देखेंगे। धनिया अभी सीज़न में अच्छा आता है। फिर जब मॉनसून का सीज़न आता है तो धनिया महंगा भी मिलता है और अच्छे धनिया मिलते भी नहीं है। तो उस टाइम हम हमारी सब्जी दाल सब जगह पे धनिया को हमें उसका स्वाद बढ़ाने के लिए डालना तो पड़ता है। तो इसलिए हम धनिया को स्टोर करेंगे। तो मैंने ये धनिया ले लिया है और धनिया को मैंने इस तरह से उसकी डंठल के साथ ही लिया है। उसकी मोटी डंठल नहीं लेनी है, पर उसकी जो सॉफ्ट डंठल आती है उसके साथ धनिया को साफ़ कर लिया है। अब हम इसी तरह से मेथी को भी साफ़ करेंगे। मेथी बहुत ही मिट्टी वाली है, इसलिए हम मेथी के पत्तों को निकालेंगे, लेकिन हमें सिंगल पत्ते नहीं निकालने हैं। पर आप देख सकते हैं इस तरह से जो उसकी सॉफ्ट डंठल के साथ मेथी को जैसे हम साफ़ करते हैं वैसे ही करना है। एक एक पत्ता नहीं निकालना है। इस तरह से उसकी सॉफ्ट जो 3-4 पत्तियों का बंच आता है उसी तरह से निकालना है। और इसमें से जो गंदे पत्ते होते हैं, थोड़े से मुरझाए हुए या फिर बिगड़े हुए, ऐसे पत्तों को हमें इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि हम इसे पूरे साल तक रखेंगे। तो इसीलिए हम अच्छी क्वालिटी का इस्तेमाल करेंगे। तो अच्छी क्वालिटी की ही चीज़ें ज़्यादा देर तक टिकती है। बिगड़ी हुई होगी तो वो दूसरों को भी ख़राब करेगी, दूसरे चीज़ों को भी। इसलिए हम इस तरह से मेथी और धनिया को मैंने साफ़ कर लिया है। अब हम एक बड़ी सी परात के अंदर ठंडा पानी लेंगे। आप याद रखें कि एकदम ठंडा पानी होना चाहिए। अगर आपका नल का वो पानी थोड़ा सा ठंडा नहीं है, गर्म है, तो इसके अंदर थोड़ा बर्फ़ डाल दीजिए। अब हम इसके अंदर सभी धनिया को साफ़ कर लेंगे, क्योंकि उसके अंदर कुछ मिट्टी भी होगी, इसलिए हम एक बार साफ़ कर लेंगे। एक एक पत्ती को, डंठल को इस तरह से ऊपर नीचे करके साफ़ करना है हमें। इस तरह से स्टोर किए हुए धनिया से आप चटनी बना सकते हैं, फिर कोई भी पकोड़ा बना सकते हैं। दाल सब्जी में रोज़ाना यूज़ के लिए तो डाल ही सकते हैं। अगर आप इस तरह से ठंडे पानी से धोएंगे तो आपका धनिया पूरे साल तक वैसे का वैसा ग्रीन ही रहेगा। और हमें इसे धूप में नहीं सुखाना है। हम इसके आगे 2 तरीके से मैं आपको बताऊंगी कि हम धनिया कैसे स्टोर कर सकते हैं। इसका गंदा पानी निकाल दिया है। फिर हमने एक टॉवेल लिया है, उसके अंदर हम सभी ये धोया हुआ धनिया पत्ती को पहले ऐसे फैला देंगे, और इसका जो मॉइस्चर है वो इससे उड़ जाए, इस तरह से इसे पोंछ लेंगे, क्योंकि उसके अंदर पानी नहीं रहने देना है। इस टाइम पर पोंछते समय एक बार देख लेना कि कोई पत्ती बिगड़ी हुई है तो हमें इसे निकाल देनी है। आप देख सकते हैं कि हमारी धनिया पत्ती कितनी अच्छी वाली ग्रीन ग्रीन दिख रही है। तो अब इसे अच्छे से पोंछ के हम इसका बंच है वो हम रेडी कर लेंगे। ऐसे नीचे से भी चेक कर लेना है। अब हम इस धनिया को काट के सुखाएंगे। आपको इस तरह से सुखाना है तो इस तरह से भी सुखा सकते हो। हमने पहले धनिया को साइड में रख के अब हम हमारी मेथी है उसे दूसरा पानी लिया है ठंडा, और उसके अंदर हम अपनी मेथी भी साफ़ कर लेंगे। मैं इतनी ही क्वांटिटी में अभी बना रही हूँ, आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी बनाकर रख सकते हैं। और मेथी तो हम
ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये कसूरी मेथी हम जब बाहर लेने जाते हैं तो बहुत ही कॉस्टली मिलती है। इसलिए हम घर पे हाइजीनिक तरीके से और कम से कम खर्च में बना सकते हैं। अभी 5 से 10 रुपये में हमें धनिया और मेथी मिल जाता है, पर जब मानसून का सीज़न होता है तो ज़्यादा पैसे देते भी अच्छी वाली क्वालिटी की चीज़ें नहीं मिलती। इसलिए हम स्टोर करके रखेंगे तो फिर हमें तकलीफ़ नहीं रहेगी। आप देख सकते हैं कि इसमें से कितनी गंदगी निकली है, वो सब हम निकाल देंगे और फिर हम इसे अच्छे से पोंछ लेंगे। धनिया की तरह मेथी को भी अच्छे से पोंछ लेना है। और फ्रेंड्स, आप चैनल पर नए हैं और आपको मेरी रेसिपीज़ और मेरे आइडियाज़ पसंद आते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना और एक लाइक भी कर देना। और आपको कोई सजेशन देना है तो कमेंट में मुझे ज़रूर से बताना। अब हम हमारे धनिया को कट कर लेंगे। धनिया को पूरी डंठल के साथ भी आप सुखाकर स्टोर कर सकते हैं, पर ऐसे वो हम जब सब्जी में या जब हम यूज़ करना है तभी हम उसे तोड़ के या इसका पाउडर हो जाएगा। इसलिए अभी इस तरह से करेंगे कट करके तो हमें इसे स्टोर करने में भी आसानी रहेगी और हम इसको जल्दी से सुखा भी सकेंगे। अब हमारा धनिया है वो पूरा कट हो गया है। अब पहला तरीका ये है कि आप इसे किसी थाली या किसी दुपट्टे या कॉटन के कपड़े के अंदर इस तरह से फैला दे और इसको हम घर के अंदर जहाँ पे अच्छी सी हवा आती हो उस जगह पर इस धनिया को हम सुखा सकते हैं और मेथी को भी उसी तरह से सुखा सकते हैं। और 2 दिन के अंदर, गर्मी के मौसम में 2 दिन के अंदर ही हमें हमारा ये धनिया है वो सूखा मिलेगा। लेकिन अगर आपको जल्दी है तो मैं जिस तरह से अभी करूँगी उस तरह से भी आप कर सकते हो। लेकिन आप ध्यान रखिए कि इसे धूप में नहीं सुखाना है, क्योंकि धूप में उसका कलर बिल्कुल ही अच्छा नहीं रहेगा। हम इसे अभी माइक्रोवेव में करेंगे तो माइक्रोवेव के अंदर 5 मिनट के अंदर ही हो जाता है। अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो कोई तकलीफ़ नहीं है, आप इसे घर के अंदर भी किसी कोने में सुखा सकते हैं। लेकिन अभी हम माइक्रोवेव के अंदर करेंगे। तो माइक्रोवेव से प्लेट ली है मैंने और उसके अंदर हम ये धनिया पत्ती जो हमने ली है वो प्लेट रख देंगे और हम इसको माइक्रो मोड पे 4 मिनट के लिए ड्राई करेंगे। अगर आप पहली बार ही इस तरह से कर रहे हैं तो पहले थोड़ा कम समय लीजिए और फिर 30 सेकंड या फिर 1 मिनट के लिए फिर से चला दीजिए। मैंने अभी पहली बार 4 मिनट ली है। 2 मिनट के बाद फिर से मैं एक बार चेक कर लूँगी। फिर से मैंने 2-2.5 मिनट किया था। अब 2-2.5 मिनट के बाद मैंने इस तरह से ये हमारी धनिया पत्ती इस तरह से मुरझाई हुई दिखेंगी, तो इसे हम एक बार फ्लफ़ कर लेना है और ऊपर नीचे। मैंने ये पहला बैच लिया है इसलिए ये ज़्यादा गर्म नहीं है। आप दूसरा तीसरा बैच इस तरह से बनाएंगे तो ये बन भी जल्दी जाएगा और गर्म हो जाएगा। तो आप इसे स्पैचुला से या माइक्रोवेव से ग्लोव्स पहन के इस तरह से फ्लफ़ करना, क्योंकि जलने का चांस नहीं रहेगा। आप देख सकते हैं कि ये हमारी
धनिया है वो डिहाइड्रेट होने लगी है। अब हम फिर से इसे 2 मिनट के लिए माइक्रो करेंगे। अगर आप इस तरह से धनिया को स्टोर करेंगे तो इसका रंग तो अच्छा होगा ही, लेकिन इसमें से फ्लेवर भी इतनी अच्छी स्मेल आएगी धनिया की। अब हम इसे चेक कर लेंगे। आपको अगर इसमें थोड़ा सा भी मॉइस्चर लगे तो आप इसे 30 सेकंड ज़्यादा रख सकते हैं, लेकिन ये गर्म है इसलिए गरम अभी थोड़ी सॉफ्ट लगेगी अंदर से, लेकिन ऊपर की पत्तियाँ थोड़ी क्रिस्पी हो गई है। तो हम इसे एक बर्तन के अंदर निकाल के थोड़ा ठंडा करेंगे। आप देख सकते हैं एकदम ग्रीन इसका कलर है, क्योंकि माइक्रोवेव के अंदर इसका कलर है वो बहुत ही अच्छा मेंटेन रहता है। हम सारी धनिया पत्ती को इस बर्तन के अंदर निकाल देंगे, क्योंकि सबको हम ठंडी करके फिर इसे स्टोर करेंगे। अब इसी तरह से हम दूसरी सभी धनिया पत्ती को कर लेंगे और उसके बाद हम उसी प्लेट के अंदर अब मेथी लेंगे। तो मेथी को भी हमें इसी तरह से इस प्लेट में बिछा देना है। और आपको इस धनिया और मेथी को किस तरह से स्टोर करना है वो भी हम लास्ट में बताएंगे, तो इसलिए आप लास्ट तक वीडियो देखते रहना। फिर से हमने 4 मिनट के लिए मेथी को भी रख दिया है। अभी सभी ओवन के टेम्परेचर अलग अलग होते हैं, इसलिए उसमें कम ज़्यादा देर लग सकती है। तो आप उस हिसाब से अपना जो ओवन है उसके हिसाब से आप थोड़ी कम ज़्यादा मिनट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि हमारी मेथी भी अच्छे से सूख गई है। अब हम इसे ठंडा कर लेंगे और कितनी अच्छी ग्रीन हमारी धनिया और मेथी डिहाइड्रेट हो गई है। इसे हम ठंडा होने के बाद किसी भी जिपलॉक बैग या एयरटाइट जार के अंदर या कंटेनर में स्टोर करके बिना फ्रीज के 1 साल तक रख सकते हैं। और मेथी और धनिया का इस्तेमाल हम पकोड़े, पराठा या किसी भी सब्जी में, करी में इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चटनी बनाने में, पानी पूरी का पानी बनाने में भी आप ये धनिया पत्ती इस्तेमाल कीजिए। इसका फ्लेवर इतना अच्छा आता है